जैसे ही तुम्हारे ऊपर गिरेगा तुरंत उसके मुंह पे फूंक देना, वो बेहोश हो जाएगा। फिर डॉक्टर को बुलवा के सुई लगा देना। तथास्तु। डॉक्टर साहब, इस बार पूरा सिस्टम रेडी है, आप जल्दी से अमेरिकन सुई ले आइए बस। अरे कंपाउंडर, जल्दी सुई दे। अरे यार डॉक्टर साहब, वहाँ कहाँ पहुँच गए आप? सुई लगाओ जल्दी, किसी तरह से तो बेहोश किया है।